छींक आने की दुआ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। छींक आए तो ये दुआ पढ़े। अल्हम्दुलिल्लाह। छींक सुनने वाला ये जवाब दे यरहमुकुल्लाह। छींकने वाला फिर ये कलमात लुटाए यहदिकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम। हर किस्म की तारीफ़ अल्लाह ही के लिए है। अल्लाह तुम पर रहम फरमाए, अल्लाह तुम्हें हिदायत दे और तुम्हारा हाल दुरुस्त कर दे। इनवोकेशन फॉर व्हेन यू स्नीज। व्हेन यू स्नीज से अल्हम्दुलिल्लाह लिसनर should say yarhamakullah, then sneeze says yahdikumullah wa yuslihu balakum. All praise and thanks are to Allah. May Allah have mercy upon you. May Allah guide you and set your affairs in order. Sahih Bukhari 6224. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.